अक्षय शिंदेच्या मृत्यू प्रकरणी आता आरोप प्रत्यारोप होताना दिसत अक्षय शिंदेच्या मृत्यूची चौकशी होऊ सत्य समजेल असं दीपक केसरकर यांनी म्हटलंय त्यांनी जितेंद्र आव्हाडांना सुनावलंय अक्षयच्या मृत्यू प्रकरणी आव्हाडांकडून ऑडिओ क्लिप व्हायरल करण्यात आली होती आणि त्यावर आता दीपक केसरकर यांनी जितेंद्र आव्हाड यांना सुनावलाय अक्षयच्या मृत्यूची चौकशी होऊ द्या त्यानंतर सत्य समजेल असं दीपक केसरकर म्हणाले

वो जो अक्षय शिंदे का जो मर्डर हुआ है ना हाँ वो उसके पीछे मेरी गाड़ी थी अच्छा मेरी फाट गई तो मैं बाद में फिर कुछ नहीं कर पाया मैं बोला आपको बोलता हूँ फिर बाद में बोलो कुछ गलत मैसेज ना चला जाए मेरे पीछे लगे होंगे अच्छा तो वीडियो था क्या आपके पास नहीं नहीं वीडियो तो नहीं था मैं और मेरा सालाम रैली में जा रहे थे अपने हाँ। इसके ऊपर अपने बाईपास पे मुमरा बाईपास पे आ, तो वाई जंक्शन ब्रिज पे थे हाँ वहां से जा रहे थे वाई जंक्शन पे हम लोग बाद में पहुंचे इसका सब टिंग टॉन्ग सुनने के बाद अब हम अच्छा मुमरा का पहाड़ चढ़ते हैं ना आ, तो अपने पीछे आगे मतलब पीछे से ओवरटेक करके आई थी उनकी वैन उसमें ऑलरेडी उन्होंने पर्दे लगाए थे सब यहाँ से अच्छा तो पहले उसकी गाड़ी उछी गई तो ठक कर क्या आवाज आया हमको लगा गाड़ी का पाटा बजा गया सेकंड आवाज आई तो मैं थोड़ा डर गया हम बोला कुछ तो इशू होगा और वो पुलिस वाले ने भी गाड़ी रोकी वो बाहर आए मुझे तो दरवाजा खोला दो पुलिस वाले शायद को उतरे वापिस उन्होंने बंद किया और वापिस चले गए फिर तीसरी आवाज आई अच्छा तो हम लोग डर गए फिर मैं ओवरटेक मारके फा गया कलवा की तरफ घुस गए हाँ। हम लोग अपने टी जंक्शन की तरफ चले गए अच्छा अभी आपसे भी बात करने मेरी पटरी बोलो आ, आ, आगे कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम उसमें क्या प्रॉब्लम होने की देखिए कैसा होता है अभी ऐसा समझो कि एक आपके के ऊपर गाड़ी है और वहां पे हमको पहले ऐसा लगा कि गाड़ी का पाटा बचा गया गाड़ी उछलती है ना हाँ, ठग तो हाँ। करके फिर सेकंड सेकेंड हाँ। करके एंड देन फिर तीसरा ठग और गाड़ी को सब पर्दे लगाए थे मेरा साला भी डर गया बोले भाई जान चलो यहाँ से अभी मोबाइल वोबाइल अपना चालू नहीं था हम तो बस रैली में जा रहे थे तो बोला सुकून से चलो चुपचाप और उसके बाद जब मैं हम लोग आए यहाँ पे अभी मोबाइल चेक किया तो पता चला कि उसी न्यूज आ रही है अक्षय शिंदे की हाँ। तो फिर मैं बोला यार किसको पता है तो बोला चलो आपके भरोसा मैं आपका फॉलोअर भी हूँ मैसेजेस भी लागते तो आपके थे कुछ मैंने यही व्हाट्सएप मतलब मेरी वॉइस ही डाला था कि भाई अक्षय शिंदे का बटर मैन देखा लेकिन मैंने बाद में डिलीट मार दिया आपने फोन भी उठाया ना मेरे तो ऐसे कोई डरने डरने वरने वाली बात नहीं है उसमें क्योंकि जान बुझ के अपने रैली के टाइम पे उसको मारा है पुलिस वालों ने दीपक केसरकरानी जितेंद्र आवाड़ सुनावला एन्काउंटर हे काय मुद्दाम केलं जात नाही त्यांनी पोलिसांवर हल्ला केल्यानंतर त्या गोळीबारामध्ये त्यांचा मृत्यू झालेला आहे आणि असे ज्याला मृत्यू होतात त्यावेळेला त्याची चौकशी होते चौकशी झाल्यानंतर सत्य बाहेर पडेल कुठल्याही परिस्थितीमध्ये महाराष्ट्रामध्ये अशा प्रकारे कुठलीही गोष्ट घडत नाही अनेक वेळेला जे गुन्हेगार असतात त्यांची प्रवृत्तीच गुन्हेगारी असते त्याच्यामुळे ते पोलिसांवर हल्ला करतात आणि अशा हल्ल्यामध्ये जर पोलीस स्वतः जखमी झालेले असले तर त्यांना प्रतिहल्ला करण्याशिवाय इलाज नसतो ही वस्तुस्थिती आहे त्याच्यामुळे ते सेल्फ प्रोटेक्शनसाठी केलेलं एक कृती असते